register now. Hey guys, welcome to Vedantu's J channel. How are you guys? So guys, I'm back and we are continuing our decoded series. Aaj decoded series mein 11th standard ka ek topic maine pick kiya hai. Yes, the topic is from laws of motion, constrained motion ka ek bahut hi sir ko ghuma dene wala ek concept hota hai, that is pulley constraint. यहाँ पे एक पुली इन्वॉल्व होगी, कुछ ब्लॉक्स इन्वॉल्व होते हैं, एक पुली से ज़्यादा पुलीज भी इन्वॉल्व हो सकती हैं, और बहुत बार ऐसे क्वेश्चन हमें बहुत सारा हेडेक देके जाते हैं, है ना. इफ़ यू गाइस आर आल्सो द पीपल हु फाइंड पुली कंस्ट्रेंट टू बी डिफिकल्ट, देन आई एम श्योर दिस सेशन इज गोइंग टू बी वेरी हेल्पफुल फॉर यू गाइस. ओके, सो स्टे ट्यून्ड. आज हम लोग करने जा रहे हैं पुली कंस्ट्रेंट एंड वी आर गोइंग टू डिकोड इट. व्हेन आई से डिकोड इट, आई एम गोइंग टू गिव यू अ मेथड एज आई ऑलवेज प्रॉमिस, which will make your life very simple whenever you come across a question from pulley and block constraint. Okay guys, so stay tuned, and for those people who are new on the channel, let me start off with my introduction. So guys, this is me, your Suri sir. I am a B.Tech from IIT Bombay, aur is channel pe meri army mujhe Mogambo bulati hai. Why guys? Because when you will crack this examination of JEE or NEET, Mogambo khush hoga. So guys, if you are new on the channel, you should know that a lot of amazing stuff is happening on this channel. हम लोग पूरा syllabus complete कर चुके हैं for 11th and 12th standard. Already a one shot series is going on for people who have taken a drop. This is the decoded series. और एक बार decoded series complete हो जाने के बाद में we are also going to get into the sprint sessions. Okay guys, so you don't want to miss out on all those things. And for that, subscribe to the channel right now and press the bell icon so that whenever your Mogambo comes live, you get the notification. Okay guys, uske alawa, for those people who are aware and are studying on Vedantu's own platform as well, let me tell you, the students who are new on the channel, that Vedantu has its own platform where a lot of students are studying nowadays. Okay, and not just that, they have cracked their desired examination also. This year in IIT JEE Advanced also, we have got an all India rank under 50, under 100 ranks also we have got, under 500 ranks hamare paas hain. In fact, Pranshu Pandya is one of our students who came live along with me and Arvind sir a few days back. I'm sure you must have seen that session also. So guys, the belief system is growing, online education pe trust system is growing, students are getting the confidence ki hum ghar se baithe baithe bhi apni JEE ki preparation, NEET ki preparation ko kar sakte hain. Okay, so let me tell you, how can you become a Vedan, not just through YouTube but also through our platform which we call as Wave. So bachcho, Wave is this study platform, a unique platform specially designed by the awesome engineers of Vedantu itself. Ye platform hai jahan pe bacche apni JEE ke preparation ke liye humse judte hain. So you can see that a teacher is teaching yahan pe, Pulkit sir padha rahe hain. This is where you will be able to see the teacher. आप अपने टीचर से डाउट्स पूछ सकते हो, उनके साथ इंटरेक्ट कर सकते हो. इनफैक्ट योर टीचर विल डिलीवर ऑल द सेशंस एज यू एक्सपेक्ट इन अ क्लासरूम टू बी लाइव. ओके, और वेव प्लेटफॉर्म को ज्वाइन करने का सबसे इजी तरीका है टू बिकम अ वेदन बाय टेकिंग अ सब्सक्रिप्शन प्लान वेदांतु प्रो. इसके बेनिफिट्स मैं आपको एक बार बता देता हूँ सो दैट यू आर कंप्लीटली अवेयर अबाउट दिस बीइंग अ वन स्टॉप सॉल्यूशन. तो गाइज, जैसे ही आप वेदांतु प्रो ज्वाइन करते हो, यू बेसिकली बिकम अ पार्ट ऑफ अ लॉन्ग टर्म बैच. आप अपनी जेई की पूरी प्रिपरेशन राउंड द ईयर करते हो. उसके अलावा देर आर सो मेनी टीचर्स हु आर देयर विद यू 24/7 टू हेल्प यू आउट विद योर डाउट्स, एंड ड्यूरिंग द सेशन, आउटसाइड द सेशन ऑल्सो यू गेट द सपोर्ट ऑफ द टीचर्स. ओके, नॉट जस्ट दैट, आपको अपनी जेई की प्रेपरेशन में बहुत सारा प्रॉब्लम सॉल्विंग करने की ज़रूरत होती है, आपको बहुत सारे कंटेंट की ज़रूरत पड़ती है. So you don't have to worry about that anymore. That is being very well taken care of. Vedantu has a huge repository of 10,000 plus questions, जो आपको in the form of tests and assignments मिल जाते हैं, तो आपको और कोई content खरीदने के बारे में tension भी लेने की जरूरत नहीं होती. Okay? उसके अलावा दोस्तों, usually ये option हमें online coaching में नहीं मिल पाता है, offline coaching में भी नहीं मिल पाता है for that matter. When I say online, I mean YouTube पे आपको ये प्लेटफॉर्म पे ये चीज़ों का हमेशा प्रॉब्लम होता है, दैट यू डोंट गेट द अपॉर्चुनिटी टू लर्न एज पर द चॉइस ऑफ योर ओन लैंग्वेज ऑफ कम्युनिकेशन. लेकिन वेदांतु इज द ओनली प्लेटफॉर्म जहाँ पे आपके पास में ये ऑप्शन है थ्रू वेव टू लर्न ईदर इन हिंदी स्पीकिंग बैचेस और इंग्लिश स्पीकिंग बैचेस. ओके गाइस, सो डू टेक द एडवांटेज ऑफ दिस फीचर, एन अमेजिंग यूनिक फीचर ऑफ वेदांतु.
अपार्ट फ्रॉम दैट पीपल, कभी कभी हमें बहुत सारे टॉपिक्स को रिवाइज करना होता है हमारे टेस्ट से पहले, तो हमें रिकॉर्डेड सेशंस देखने पड़ते हैं, राइट? ऑन यूट्यूब और एनी अदर प्लेटफॉर्म, इफ यू हैव गॉन थ्रू, यू माइट बी अवेयर दैट आपको सिर्फ ऑफलाइन सेशंस देख के ही रिवाइज करना पड़ता है, बट नॉट एनी मोर. वेदांतु हैज अमेजिंग माइक्रो कोर्सेज जहाँ पे हर एक सब्जेक्ट का हर एक चैप्टर आप लाइव पढ़ सकते हो विद द हेल्प ऑफ माइक्रो कोर्सेस, और आपका रिविजन बिल्कुल वैसा ही हो जाएगा जैसा कि आप नॉर्मल क्लासरूम्स में पहली बार उस सेशन को अटेंड करते हो. ओके गाइस, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज व्हेन द टाइम कम्स, आपको अलग से कोई क्रैश कोर्स या टेस्ट सीरीज लगाने की जरूरत नहीं पड़ती है, यू नेचुरली बिकम अ पार्ट ऑफ दैट, राइट? सो दैट इज व्हाई आई कॉल पर्सनली दिस वेदांतु प्रो सब्सक्रिप्शन एज अ वन स्टॉप सोल्यूशन फॉर ऑल द स्टूडेंट्स. ओके, तो ज्वाइन कैसे करना है दोस्तों? बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है. जो वेदांतु सब्सक्रिप्शन का लिंक है दैट इज अवेलेबल इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स ऑफ दिस वीडियो. ओके, वहां जाके जब आप क्लिक करोगे तो इट विल टेक यू टू अ पेज. वहां नए पेज पे जाने के बाद में यू हैव टू सिलेक्ट योर प्रेजेंट स्टैंडर्ड 11th, 12th और 13th डिपेंडिंग अपॉन विच ईयर यू आर प्रिपेयरिंग इन. ओके, उसके अलावा वेंस यू सिलेक्ट योर स्टैंडर्ड यू विल हैव टू क्लिक ऑन गेट सब्सक्रिप्शन, और उसके बाद में सिलेक्ट योर सब्सक्रिप्शन प्लान रेंजिंग फ्रॉम 1 month टू 12 month. ओके, एंड देन बिफोर यू गो एंड मेक द पेमेंट्स ऑफ योर फीस, मेक श्योर दैट यू आर यूजिंग दिस कूपन कोड SMPRO एंड यू विल बी एबल टू अवेल अ 20% डिस्काउंट ऑन योर सब्सक्रिप्शन फीस. टिल दिवाली दिस सब्सक्रिप्शन प्लान जिन लोगों ने वो लिया होगा, दिस वॉज 50% ऑफ. ओके गाइज, कूल. सो पीपल लेट्स स्टार्ट आर सेशन फॉर द डे, और आज का सेशन जैसा मैंने प्रॉमिस किया इज अबाउट द पुली कंस्ट्रेंट्स एंड वी आर गोइंग टू डिकोड इट. ओके पीपल, सो स्पेसिफिकली जब हम कंस्ट्रेंट मोशन की बात करते हैं तो व्हाट एग्जैक्टली कंस्ट्रेंट मोशन है, उसका एक बेसिक आइडिया पहले ले लेते हैं और फिर वापस पुली के पास आ जाएंगे हम लोग. तो व्हेन अ बॉडी इज फोर्स टू मूव इन अ रिस्ट्रिक्टेड वे, दैट इज व्हेन वी कॉल इट द मोशन ऑफ द बॉडी टू बी कंस्ट्रेंड मोशन, राइट? कंस्ट्रेंड जो वर्ड है इट इटसेल्फ टेल्स यू दैट इट इज अ रिस्ट्रिक्टेड मोशन ऑफ अ बॉडी, राइट? जैसे कि अगर पुली के दोनों तरफ एक स्ट्रिंग की हेल्प से हम दो ब्लॉक्स को कनेक्ट कर देते हैं तो एक ब्लॉक के मोशन की वजह से दूसरे ब्लॉक को मूव करना पड़ेगा. तो अगर मान लो ये ब्लॉक ए है, ये ब्लॉक बी है, तो अगर ब्लॉक ए नीचे आता है तो ब्लॉक बी को ऊपर जाना ही पड़ेगा. तो इट गेट्स द कंस्ट्रेंट ऑफ मूविंग एज पर द मोशन ऑफ द अदर ब्लॉक, राइट एवरीवन? उसके अलावा अगर इस सिचुएशन को देखो तो यहाँ पे द मोशन ऑफ बॉडीज इन अ सिस्टम आर इंटरडिपेंडेंट. हेयर अगेन इन दिस पुली अगेन अ स्ट्रिंग इज पासिंग बाय, एक तरफ एक ब्लॉक है मान लो वो ए है, तो अगर हम इस रिंग को लेफ्ट या राइट मूव करेंगे, मान लो मैं इसे लेफ्ट मूव करता हूँ तो इस ब्लॉक को ऊपर की तरफ मूव करना पड़ेगा. या एक और कंस्ट्रेंट अगर मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करूँ तो इस केस में अगर ये ब्लॉक मान लो नीचे भी आता है तो भी इस रिंग को राइट साइड ही मूव करने की पॉसिबिलिटी है, फ्रीडम है. सो दैट इज इट्स कंस्ट्रेंट. ओके गाइज, तो कभी भी अगर हम पुली से पास होने वाली स्ट्रिंग से कनेक्टेड ब्लॉक्स को या बॉडीज को या और भी अलग पुलीज के मोशन को स्टडी करना चाहते हैं तो मैं उसके आपको दो तरीके बताने वाला हूँ. एक है कन्वेंशनल अप्रोच, थोड़ा रिलेटिवली लॉन्गर अप्रोच, और वो समझना इसलिए ज़रूरी है ताकि आप मेरे बताए हुए शॉर्टकट मेथड को और भी ज़्यादा अप्रिशिएट कर पाओ. ओके, तो गाइस पहले बात करते हैं कि कैसे हम एक किसी भी नॉर्मल सिचुएशन में क्वेश्चन को अप्रोच करते हैं. तो ये एक बहुत ही सिंपल सा एक एटवुड मशीन है जहाँ पे हमें मालूम है कि अगर एक्सेलरेशन A1 और A2 है, इस ब्लॉक को हम नाम चेंज करते हैं सो दैट दे रेजोनेट विद देयर एक्सेलरेशन वैल्यूज. तो इसे मैं M1 बना देता हूँ और इसे M2 बना देता हूँ, और हमें मालूम है कि A1 और A2 का न्यूमेरिकल वैल्यू सेम आने वाला है, राइट? दिस इज समथिंग दैट वी ऑलरेडी नो बिकॉज द स्ट्रिंग इज लाइट, इनएक्सटेंसिबल, पुली इज मासलेस, फ्रिक्शनलेस, राइट? तो इस केस में हमें पता होता है कि M1 और M2 का एक्सेलरेशन इक्वल आता है, लेकिन वो क्यों आता है जरा एक बार उस पर नजर डालते हैं. इफ आई से दैट माई स्ट्रिंग विच स्टार्ट फ्रॉम से फ्रॉम पॉइंट ए गोज टू बी देन गोज टू सी एंड फाइनली टू डी, ये पूरी स्ट्रिंग अगर इनएक्सटेंसिबल है तो लेंथ ऑफ पार्ट ए बी प्लस लेंथ ऑफ पार्ट बी सी प्लस लेंथ ऑफ पार्ट सी डी दैट शुड बी द टोटल लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग, राइट? सो इफ आई राइट द लेंथ ऑफ पार्ट ए बी, यू नो दैट इट इज अ वेरिएबल लेंथ, लेट्स से दैट लेंथ इज X1, राइट? लेंथ ऑफ पार्ट बी सी जो है दैट इज ऑलवेज अ कॉन्स्टेंट एंड से दैट इज पाई आर विच इज ऑलवेज अ कॉन्स्टेंट, एंड देन लेंथ ऑफ पार्ट सी डी इज ऑल्सो अ वेरिएबल एंड से दैट इज X2, एंड दिस इंटायर थिंग इज द कॉन्स्टेंट लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग एल.
Now, when these blocks M1 and M2 will move, जब ब्लॉक M1 और M2 मूव करेंगे, मान लेते हैं कि M2 नीचे आने वाला है, M1 ऊपर जाने वाला है, तो अगर M1 ऊपर जाएगा तो X1 का वैल्यू कम होता जाएगा, और अगर M2 नीचे आने वाला है उसके साथ ही, जो कि होना ही पड़ेगा, तो X2 का वैल्यू इंक्रीज होगा. विच सिंपली मीन्स दैट दीज वैल्यूज X1 एंड X2 आर गोइंग टू चेंज विद टाइम. दैट मीन्स इफ आई डिफरेंशिएट डी एक्स वन बाई डी टी प्लस डी पाई आर बाई डी टी प्लस डी एक्स टू बाई डी टी, दिस शुड बी इक्वल टू डी कैपिटल एल बाई डी टी, राइट? तो अगर मैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम चीजों के चेंज होने की बात कर रहा हूँ, तो व्हेन आई स्पीक अबाउट द चेंज वैल्यूज, यू नो दैट पाई आर जो फैक्टर है वो कॉन्स्टेंट है, सो इट इज नॉट गोइंग टू चेंज. सिमिलरली डी एल बाई डी टी, ये वैल्यू भी चेंज की जीरो आ जाएगी, बिकॉज टोटल लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग इज अ कॉन्स्टेंट. ओके गाइज, तो इफ आई स्पीक अबाउट डी एक्स वन बाई डी टी, then that dx1 by dt is nothing but the rate at which x1 is going to change, and that is going to tell me the velocity of block m1, and similarly dx2 by dt will give me the velocity of block m2, and this value should be equal to 0, which is telling you that jitna velocity ke sath mein m1 upar jayega, utna velocity ke sath mein m2 niche aane wala hai. I can say that v1 is going to be equal to v2, at least with respect to the magnitude. राइट, और इसी को अगर आप एक बार डिफरेंशिएट कर दोगे डी वी वन बाई डी टी एंड डी वी टू बाई डी टी कर दोगे, तो वॉट यू आर गोइंग टू गेट, यू आर गोइंग टू गेट द मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन A1 टू बी इक्वल टू मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन A2, राइट एवरीवन? एंड दिस इज द मेथड बाय विच वी यूजुअली गो बाय व्हेन वी आर स्पीकिंग अबाउट द वैल्यू ऑफ वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन रिलेशन फॉर द बॉडीज विच आर कनेक्टेड बाय स्ट्रिंग्स पासिंग ओवर अ पुली, राइट एवरीवन? तो ये अप्रोच हम जनरली लेते हैं, विच इज बेसिकली द टोटल लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग बीइंग अ कांस्टेंट. बट अब से हम ये मेथड यूज ना करके हम मेथड यूज करेंगे विच वी कॉल एज द वर्क डन मेथड. वी नो दैट द वर्क डन बाय एन इंटरनल फोर्स इन अ सिस्टम, ओके, दैट वैल्यू इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो. ओके, इसको समझने के लिए ऐसा सोचो कि अगर मान लो हम कार में बैठे हुए हैं और हम कार के स्टेयरिंग को अगर जोर से अगर पुश करते हैं, फोर्स लगाते हैं, तो हमने जो फोर्स लगाया वो कार पे और कार ने जो फोर्स लगाया वो हम पे, तो ये दोनों अगर कार और पर्सन, वी बिकम अ सिस्टम, द फोर्स दैट वी आर अप्लाइंग ऑन द कार एंड द कार इज अप्लाइंग ऑन अस बिकम्स एन इंटरनल फोर्स. बिकॉज ऑफ दिस फोर्स द कार विल नेवर मूव, वी विल नॉट बी एबल टू मूव इनसाइड द कार विद दैट और अलोंग विद द कार. सो वी से दैट द नेट वर्क डन बाय द इंटरनल फोर्स इज ऑलवेज गोइंग टू बी जीरो. ओके गाइस, तो अब ये हम कैसे यूज करेंगे यहाँ इस सिस्टम में, अगर हम इंटरनल फोर्स को पहचाने तो वो इंटरनल फोर्स और कुछ नहीं बल्कि फोर्स ऑफ स्ट्रिंग, यानी कि टेंशन फोर्स है. हम mg को वो वाला फोर्स नहीं बोल सकते हैं. ओके गाइस, m1g और m2g जो है वो फोर्सेस इंटरनल नहीं है, रीजन बीइंग ये फोर्सेस अर्थ ने ब्लॉक्स के ऊपर लगाए हुए हैं. तो हम सिंपली बोलना चाहते हैं कि वर्क डन बाय टेंशन फोर्स इज गोइंग टू बी जीरो. ओके गाइस, तो अब मैं काम करता हूँ, मैं मान लेता हूँ कि एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक m1 इज अपवर्ड एंड एक्सेलरेशन ऑफ ब्लॉक m2 इज डाउनवर्ड. सो यू कैन सी दैट t एंड a1 के बीच में जो एंगल है वो 0 डिग्री है, और सिमिलरली जो डिस्प्लेसमेंट है x1 और x2 उनके केस में भी वही होने वाला है. तो यहाँ जो एंगल आएगा वो 180 डिग्री आ जाएगा, बिकॉज टेंशन इज अपवर्ड एंड द डिस्प्लेसमेंट इज डाउनवर्ड. लेट्स ट्राई टू राइट डाउन द वर्क डन हेयर. सो व्हेन वी ट्राई टू राइट, वी कैन राइट इट एज t डॉट x1, that means t into x1 into cos of 0 degree, that value plus t into x2 into cos of 180 degree. This is the work done by the force on m1 and this is the work done by force on m2. These values should be equal to 0 because that is the total work done by the internal force here. Right everyone? So, ye t jo hai wo right hand side jaake 0 ho jane wala hai. So, t common le lo. This is x1 cos 0 का वैल्यू 1 प्लस x2 cos 180 का वैल्यू -1. दिस वैल्यू शुड बी इक्वल टू 0. दैट मीन्स दिस इज t टाइम्स x1 माइनस x2 शुड बी इक्वल टू 0. दैट मीन्स x1 माइनस x2 शुड बी इक्वल टू 0 और x1 शुड बी इक्वल टू x2. दैट सिंपली मीन्स जितना आपका ये ब्लॉक ऊपर जाने वाला है उतना ही दूसरा ब्लॉक नीचे आने वाला है. नाउ वी कैन सी दैट both the blocks are going to get displaced by equal amount. So, अगर अब इसको x1 और x2 को हम differentiate कर देते हैं, so can we say that if x1 is equal to x2,
we can directly single differentiation say we can say that v1 ka magnitude will be equal to v2 and one more time differentiation will simply lead to a1 equal to a2, right? So agar इस मेथड से हम लोग जाते हैं तो वी डोंट हैव टू एवरी टाइम गो एंड अप्रोच विद टी डॉट एक्स, मतलब हमेशा वर्क डन डायरेक्टली वैसा लिखना जरूरी नहीं है. अगर हमें x1 और x2 में रिलेशन पूछा है तो हम वर्क डन को इक्वेट करें. अगर हमें वेलोसिटीज में पूछा है तो टी डॉट वी जो है मतलब नेट पावर डिलीवर्ड उसको हम लोग जीरो से इक्वेट कर दें. अगर एक्सेलरेशन पूछा है तो टी डॉट ए को भी हम जीरो कर सकते हैं. ठीक है बच्चों, तो अब से हम ये वाला अप्रोच लगाने वाले हैं व्हेन वी आर गोइंग टू गेट इनटू द प्रॉब्लम सॉल्विंग. You can simply call it the net work done approach or short trick. That is going to be zero for an internal force. Okay, cool. चलो guys, तो अब जाते हैं problem solving को देखते हैं. अलग अलग questions, typical problems के साथ में थोड़े से अलग type के questions भी solve करेंगे. Okay, so guys, first question, we have to find the relation between accelerations of A, B and C. तो सबसे पहले इसे conventional approach से कैसे करते हैं एक बार वो बता देता हूँ. उसके बाद तो हम T dot एक्स या टी डॉट वी टी डॉट ए को जीरो करने वाले हैं. तो अगर इसको एक्स बोल देता हूँ, इसे वाई बोल देता हूँ और इसे जेड लेंथ बोल देता हूँ, तो और हमें मालूम है कि जो सर्कमफेरेंस वाला पार्ट है वो कभी चेंज होने वाला नहीं है. तो टोटल लेंथ जो है वो एक्स प्लस वाई प्लस वाई दैट इज टू वाई प्लस जेड इक्वल टू लेंथ होने वाली है. इसे अगर एक बार डिफ्रेंशिएट करूँगा तो मुझे वेलोसिटी ऑफ ब्लॉक ए मिल जाएगी या स्पीड ऑफ ब्लॉक ए. This is speed of block B 2 times and speed of block C. This should be equal to 0 as dl by dt will be equal to 0, right? So, yahan se mujhe acceleration of A plus acceleration of C plus 2 times acceleration of B equal to 0 milta hai. Aur agar magnitudes ke terms mein baat karein, to magnitudes of acceleration of A plus C will be equal to 2 times the magnitude of acceleration of block B. So, ye hume relation mil raha hai. When acceleration A, B एंड C के बीच में जो रिलेशन है वो पता लगाते समय, ठीक है. तो ये तो हमें कन्वेंशनल अप्रोच से मिला. अब बात करते हैं टेंशन के बारे में, टेंशन और वर्क डन वाले अप्रोच से. तो अगर यहाँ पे टेंशन T है तो ये टेंशन पूरे स्ट्रिंग में T होने वाला है, राइट? बिकॉज यहाँ से जो स्ट्रिंग स्टार्ट होती है इट गोज अप, मूव्स फ्रॉम पुली P1, comes to pulley P2, then goes to pulley P3 and comes and connects to block C. तो अगर हम pulley P2 को देखें तो P2 पे upward force और downward force दोनों सेम होना चाहिए. तो इसीलिए block B पे आने वाला जो force है that is 2T. ठीक है दोस्तों, तो अब मैं total work done वाला value लिखता हूँ, work done on block A, B and C. तो for A we will write it as that assuming that block B is going to come down with an acceleration AB, so A and C both are going to go up with an acceleration AA and AC. थोड़ा सा विजुलाइज कर सकते हो, ब्लॉक B को अगर नीचे पुल करेंगे तो ब्लॉक A और C ऊपर चले जाएंगे. तो यहाँ पे T और acceleration के बीच में एंगल 0 degree for A and C, while for B it is going to be 180 degree. So for A, it is T into acceleration of A into cos of 0 degree, right? Similarly, T into acceleration of C cos of 0 degree, right guys? यहाँ पे angle देख सकते हो दोनों vectors के बीच में. के अलावा B की अगर बात करते हैं तो total force है 2T, acceleration AB, but angle is 180 degree, and this work done should be equal to 0. So we can say that T into acceleration of A प्लस एक्सेलरेशन ऑफ सी एंड यहाँ से 2t एंड ए बी दिस इज -1, दिस शुड बी इक्वल टू 0, कॉस 180 इज -1. तो इसे राइट हैंड साइड ले जाता हूँ, t इंटू एक्सेलरेशन ऑफ ए प्लस एक्सेलरेशन ऑफ सी शुड बी इक्वल टू 2t एक्सेलरेशन ऑफ बी. t कैंसिल कर देते हैं और हमें वापस से वही रिलेशन मिलता है which tells us that acceleration of A plus acceleration of C will be equal to 2 times the acceleration of B. Okay, obviously we are comparing the magnitudes here. Okay, that's good. So we've got the answer for this one. Okay, now this one, this says that if the string is pulled down with a force of 120 newton as shown in the figure, then acceleration of 8 kg block will be how much? So देखो बच्चों, कभी भी पुली पे अगर मान लो यहाँ पे फोर्स F लग रहा है तो ये जो दो फोर्सेस होते हैं, right? This T and this T,
The pulley is massless, so the net force acting on it will always be equal to zero. So 2t should be equal to f, and t will be equal to f by 2, which means if we look at this pulley, let's call this pulley 1 and this as pulley 2. So pulley 1 pe jo upward forces aayenge, they are going to be half of 120 newton, that means 60 and 60 newton. And the same tension is going to come to pulley 2 also. So that is same 60 newton and 60 newton. And they are going to deliver total 120 newton force here. And this is 8g which is acting downward. So overall the acceleration is going to be upward. 8 kg block ka agar free body diagram banate hain to 120 newton upward hai aur 80 newton force downward hai, and obviously the block will go up. We can say acceleration is going to be F net divided by mass of the block. So that is 120 minus 80 by 8, that is 40 by 8, or simply 5 meters per second square. That's basically the acceleration of this block. That is correct answer as option B. Yeah. Cool. Now this one, guys, we have to find the velocity of block A. You know that the constraint for block A is that it is going to move along this direction with a velocity VA, and VB is already given to us as 8 meters per second, and this angle is given to us as 30 degree, this is given as 45 degree. So guys, we know that the constraint of the string is that the length of the string will always remain a constant. So we can say that if this is velocity VB, then this is going to be VB cos of beta. Similarly, this is going to be VA cos of alpha. So we know that along the string, you can see that the force of tension is going to act in this direction. And for B, it is going to act in the opposite direction of VB cos of beta. So we can say that T dot VA cos of alpha plus T dot VB cos of beta, the angle is 180 degrees, so minus 1 here, should be equal to 0. Or we can say simply VA cos alpha will eventually be VB cos of beta. So VA cos of 45 degree will be equal to 8 cos of 30 degree. So VA is going to be equal to 8 cos of 30 is root 3 by 2, cos 45 degree is 1 by root 2, idhar jaake this will become root 2. So this cancels it 4 times, and VA comes out to be 4 root 2 root 3, or we can say it is 4 root 6 meters per second. That's the value of the velocity of block A, which is bound to move only on the horizontal surface along with the B. Okay. Cool. Now this one, this says that we have block A which is going up with a velocity of 3 meters per second, or VB हमें पता लगाना है. तो एक काम करते हैं दोस्तों, हमें पता है कि यहाँ पे अगर हम velocity को relate करना चाहते हैं तो हमें T dot V का factor 0 करना है. Sigma T dot V in the diagram should be equal to 0. Net power delivered by tension will be equal to 0. तो अगर इसे force of tension T बोल देते हैं तो यहाँ पे फोर्स ऑफ टेंशन 2t हो जाएगा, और वही 2t फोर्स यहाँ पे भी डिलीवर हो जाएगा. मतलब ये कि ब्लॉक ए, जिससे कि अगर मैं मान लेता हूँ कि ए इज गोइंग अप, सो वी बी विल डेफिनेटली कम डाउन, राइट. तो बी पे लगने वाला टोटल टेंशन है अपवर्ड, एंड दैट इज टी, और ए पे लगने वाला टोटल अपवर्ड टेंशन इज 3t. वी कैन से दैट फॉर ब्लॉक ए it is 3t into va into cos of 0 degree, plus b block ke liye it is t into vb into cos of 180 degree, that should be equal to 0. Okay everyone, so this is 3t va into 1, and this is plus t into vb into minus 1 should be equal to 0. So we can say that t into vb will be equal to 3t va. T और T कैंसिल हो जाता है, VB का वैल्यू आता है 3 टाइम्स द वेलोसिटी और स्पीड ऑफ A, दैट इज गोइंग टू बी 9 मीटर्स पर सेकंड. राइट एवरीवन, आई होप यू गाइस आर गेटिंग इट. T डॉट V का फैक्टर हम जीरो करते जा रहे हैं यहाँ पे, राइट. कूल, वन मोर क्वेश्चन. यहाँ पे अगर VB का वैल्यू हमें दिया हुआ है एज 5 मीटर्स पर सेकेंड,
VA कितना होगा वो हमें पता लगाना है। ओके एवरीवन, तो मान लेते हैं कि यहाँ पे टेंशन T है, ये पूरी स्ट्रिंग जो दिखाई दे रही है, पहले टेंशन T लिखता जा रहा हूँ, दैट इज अ सिंगल स्ट्रिंग विच इज पासिंग ओवर फोर पुलीज। तो यहाँ पर जो टेंशन हो जाएगा वो 2T हो जाएगा, राइट एवरीवन। और ये जो टेंशन है 2T और 2T से दिस टेंशन विल बिकम 4T। ओके, दैट सिंपली मीन्स व्हाट? द टोटल टेंशन विच इज एक्टिंग ऑन ब्लॉक ए दैट इज T, द टोटल टेंशन विच इज एक्टिंग ऑन ब्लॉक बी दैट इज 4T। इफ यू लुक एट द डायरेक्शंस ऑल्सो, यहाँ थीटा का वैल्यू 180 डिग्री दिखाई देता है और यहाँ पे थीटा का वैल्यू 0 डिग्री है। थीटा इज बिटवीन टेंशन एंड वेलोसिटी। ओके गाइस, सो लेट मी राइट डाउन सिग्मा टी डॉट वी टू बी इक्वल टू 0। तो अगर मैं ए के लिए लिखता हूँ तो दैट इज टी इंटू वी ए एंड कॉस ऑफ 0 डिग्री विल बी 1, डायरेक्टली लिख देता हूँ। और सिमिलरली 4T इंटू वी बी एंड दिस इज -1, दैट शुड बी इक्वल टू 0। तो टी इंटू वी ए शुड बी इक्वल टू 4TVB, और सिंपली वी ए इक्वल टू 4 टाइम्स ऑफ वी बी। वी बी का वैल्यू हमें 5 दिया हुआ है, दैट मीन्स वी ए स्पीड ऑफ ए कम्स आउट टू बी 20 मीटर्स पर सेकेंड, दैट इज द करेक्ट आंसर टू द क्वेश्चन। ओके कूल, नाउ दिस वन, दिस सेज दैट इफ द ब्लॉक ए हैज अ वेलोसिटी ऑफ 0.6 मीटर्स पर सेकेंड। ब्लॉक ए की वेलोसिटी हमें दी हुई है 0.6 मीटर्स पर सेकेंड, टू द राइट है, हमें पता लगाना है व्हाट विल बी द वेलोसिटी ऑफ ब्लॉक बी। तो अगर ब्लॉक बी पे लगने वाला टेंशन टी है, वही टेंशन यहाँ पे डिलीवर जब होगा ऑन द पुली, तो तुम देख सकते हो यहाँ पे 3 स्ट्रिंग्स हैं जो इस वाले पुली से कनेक्ट हो रही हैं, तो ये टेंशन टी बन जाता है, राइट एवरीवन। और यहाँ जो डिलीवर होगा दैट विल बिकम 3T एंड दिस इज द वेलोसिटी वी ए। तो डेफिनेटली अगर ए को राइट आना है तो बी को नीचे जाना ही पड़ेगा, राइट एवरीवन। तो नाउ इफ आई राइट सिग्मा टी डॉट वी टू बी 0, तो ए के लिए हम लिखेंगे 3TVA बिकॉज द एंगल इज 0 डिग्री, तो 1 लिख देता हूँ। और बी के लिए हम लिख देंगे टी इंटू वी बी एंड -1 बिकॉज ऑफ कॉस 180 डिग्री एंड दिस इज इक्वल टू 0। तो 3TVA इक्वल टू TVB, टी कैंसिल कर देते हैं, हमें वी बी पता लगाना था, दैट इज 3 टाइम्स ऑफ वी ए, दैट इज 3 × 0.6 और 1.8 मीटर्स पर सेकेंड, एंड दैट टू डाउनवर्ड। दैट मीन्स इफ वी गो बाय द ऑप्शंस, इट इज डेफिनेटली नॉट सी एंड डी, इट इज ऑप्शन ए 1.8 मीटर्स पर सेकेंड इन डाउनवर्ड डायरेक्शन। ओके गाइज, सो आई होप यू गाइज मस्ट हैव इंजॉयड the problems that we have solved today and the method that we have learned, that is the net internal force work done is always going to be zero. Okay, and if you want to know how to cover up topics in details, so new students ke liye ek bahut hi amazing opportunity hai to complete their entire syllabus on either YouTube or on Vedantu's platform. Pehle batata hu ki YouTube pe aap log platform pe kaise apna pura syllabus revise kar sakte ho. To bahut hi easy tarika hai dosto. The method is to look for the playlist, और कौन सा playlist आप ढूंढ रहे हो, it is GEETLO 2022 और GEETLO 2021. 2022 जो है वो 11th स्टैंडर्ड के टॉपिक्स हैं और 2021 जो है वो 12th स्टैंडर्ड के टॉपिक्स हैं। तो आप पूरा का पूरा पोर्शन जो हमने कंप्लीट किया है ऑफ 11th एंड 12th स्टैंडर्ड, उसे पूरा का पूरा रिवाइज कर सकते हो। अगर पढ़ना है स्टार्टिंग से पढ़ना है तो वो स्टार्टिंग से भी पढ़ सकते हो। ओके गाइज, उसके अलावा इफ यू वॉन्ट टू हैव योर इंटायर प्रेपरेशन फॉर 2021 डन इन अ क्रैश कोर्स, आई एम श्योर सम ऑफ यू माइट बी डेस्परेटली लुकिंग फॉर अ क्रैश कोर्स। तो गाइज अ क्रैश कोर्स हैज स्टार्टेड टुडे ऑल्सो, जहाँ पे आप अपना पूरा जेई का सिलेबस PCM का हमारे साथ कंप्लीट करोगे इन 90 सेशंस। ओके, और इस पूरे सेशन में आपको पूरा PCM का सिलेबस भी कंप्लीट होगा एंड यू विल हैव अनलिमिटेड एक्सेस टू द डाउट सॉल्विंग ऐप एवरी डे फ्रॉम 8 AM टू 11 PM, ताकि आपका कोई भी डाउट अनआंसर्ड ना रह जाए और आपकी प्रेपरेशन एकदम 100% हो जाए। ओके, उसके अलावा ड्यूरिंग दिस प्रोसेस ऑब्वियसली अ लॉट ऑफ टेस्टिंग इज रिक्वायर्ड, सो 10 फुल सिलेबस एंड 10 पार्ट सिलेबस टेस्ट आर ऑलरेडी प्लान फॉर यू गाइज। These power-packed sessions will have also a lot of amazing tips and tricks sessions for you guys. And Vedantu's platform, as I said earlier, also is a two-way learning platform. यहाँ पे सिर्फ टीचर नहीं आपके साथ में
वन वे कम्युनिकेट करते, बल्कि आप भी टीचर्स के साथ में कम्युनिकेट करते हो, अपने डाउट्स पूछते हो एंड यू गेट योर डाउट्स क्लियर देन एंड देयर इन द क्लासरूम इटसेल्फ। तो अगर आप क्रैश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो एज आई सेड आज ही एक नया बैच स्टार्ट हुआ है, तो अभी हम लोग सब दिवाली के जोश से भरे हुए हैं, अभी हम लोगों ने पूरा अपने आप को री एनर्जाइज किया है। सो गाइज डू यूज दिस एनर्जी एंड गेट बैक टू वर्क इफ यू वॉन्ट टू ज्वाइन दिस क्रैश कोर्स विच हैज इट्स लिंक अवेलेबल इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स। एंड नाउ इन एडिशन टू दैट फीस पे भी आपको 20% डिस्काउंट मिल जाएगा इफ यू यूज दिस कूपन कोड SMCC एंड एनरोल फॉर द क्रैश कोर्स एंड स्टार्ट कमिंग फॉर द क्लासेस टुडे ऑनवर्ड्स। ओके गाइस, आई होप इफ यू आर लुकिंग फॉर समथिंग सीरियस इन टर्म्स ऑफ योर प्रेपरेशन देन दिस इज आई वुड से इज द एंड ऑफ योर सर्च। तो गाइस दिस ब्रिंग्स अस टू द एंड ऑफ द सेशन। इस सेशन के जो PDF नोट्स हैं, यानी कि जो भी मैंने क्लास में आज सिखाया है, वो PDF नोट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं। और बाकी जो हम लोग असाइनमेंट्स देते हैं, उन सारे असाइनमेंट्स के जो सोल्यूशन हैं और चैनल पे डेली क्या होता है उसके अपडेट्स के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ठीक है गाइज, तो आई होप यू गाइज एंजॉयड एंड लाइक द मेथड दैट आई हैव शेयर्ड विद यू ऑल। कैसा लगा वो मेथड? अगर पसंद आया तो गो अहेड, डू प्रेस द लाइक बटन, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, और अगर चैनल पे नए हो सो गो अहेड सब्सक्राइब टू द चैनल, प्रेस द बेल आइकॉन। मेथड अगर पसंद आया हो तो टेल मी इन द कमेंट सेक्शन एज वेल। ओके, आई विल बी वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्स। सो गाइज ऑन दैट नोट आई टेक योर लीव, आई विल मीट यू अगेन टुमारो, टिल देन टेक केयर, बाय गाइज।